बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पंजाब ट्रैक्टर में आपको खुश आमदीद। आपके लिए लाया हूँ जी बिलारस 510 ट्रैक्टर फॉर सेल। मॉडल है जी 2007। दोस्तों आपको इसका रिव्यू करवा देता हूँ। इसकी शो वगैरह दोस्तों पड़ी है। बाकी ये इंजन की सूरत हाल देख लें जी। इंजन बिल्कुल इसका फिट पड़ा है, ज़बरदस्त इंजन पड़ा है, बेहतरीन इंजन पड़ा है जी। जनरेटर चेक कर लें जी, ये फ़िल्टर वगैरह देख लें। रेडिएटर जो है दोस्तों इसका न्यू डाला हुआ है, बम्पर इसको लगा हुआ है जी, आप देख सकते हैं। शो इसकी पड़ी है। फ्रंट से इसकी लुक चेक कर लें जी। और ये देख लें जी, रेडिएटर चेक कर लें। ये टायर वगैरह देख लें जी आगे वाले, और अंदाज़ा दोस्तों खुद ही लगा लें। रिम जो है दोस्तों इसके चारों शावर हुए हुए हैं, और इसके अपने जेन्युइन रिम है मगर शावर हुए हुए हैं। इसी तरह ये डीजल पंप देख लें जी, ये यहाँ से भी आप देख सकते हैं 7 मॉडल। इसी तरह दोस्तों ये इंजन पे आप देख लें तो 7 मॉडल है, यहाँ पे देखें तो 7 मॉडल है। ये फ़िल्टर वगैरह देख लें, अभी ये सर्विस नहीं हुआ, वो घर में खड़ा है। सलफ चेक कर लें, सलफ स्टार ट्रैक्टर है जी। ये रेडिएटर देख लें, यहाँ से भी इसको चेक कर लें। इसी तरह ये देख लें जी ड्राइवर सीट, ये चेक कर लें जी छत वगैरह। ये पीछे वाला रिम चेक कर लें जी। ये टायर देख लें, ये टायरों की कंडीशन दोस्तों आपके सामने ही है। ये पीछे से इसको देख लें, हिच लगी हुई है, नंबर इसको पाकपतन का लगा हुआ है। चेसी पतरी चेक कर लें जी, कागजात इसके बिल्कुल क्लियर है। बाकी ज़बरदस्त ट्रैक्टर खड़ा है जी, बेहतरीन। दूसरी साइड वाला टायर देख लें, रिम चेक करें जी। इधर से चेक कर लें। इंजन इसका दोस्तों बिल्कुल ओके है। ये आगे वाला टायर देख लें, इसका रिम चेक कर लें। रिम जो है चारों शावर हुए हुए हैं, और इंजन इसका बिल्कुल फिट है, नंबर पाकपतन का लगा हुआ है। दोस्तों डिमांड की बात करें तो 12 लाख रुपए मालिक इसकी डिमांड कर रहे हैं, 12 लाख रुपए। इसमें मौके पे कमी पेशी हो जाएगी। चिश्तियाँ की लोकेशन में जो ट्रैक्टर खड़ा है, कोई दोस्त ख़रीदना चाहे वो रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से रब्ता करके आप ट्रैक्टर की मालूमात और ट्रैक्टर ख़रीद सकते हैं। बाकी शो वगैरह इसकी बिल्कुल पड़ी है जी, वो साफ़ सुथरी पड़ी है। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।